वासु जी, किसी ने आपसे प्यार करने वाला ये शायरी लिखा है, इसे पूरा सुनिएगा। कितनी जल्दी से मुलाकात गुजर जाती है वासु जी, कि कितनी जल्दी से मुलाकात गुजर जाती है, प्यास बुझती नहीं बरसात गुजर जाती है। वासु जी, अपनी यादों से कहो यूं ना सताया करे मुझे, कि अपनी यादों से कहो कि यूं ना सताया करे मुझे, नींद आती नहीं और रात गुजर जाती है। आई लव यू वासु जी, आई मिस यू वासु जी।